ये डाउन की है। अब देखिए दोस्तों, पीछे उसके नंगल बार उठ चुका है और नीचे डाउन नहीं हो रहा। इसका प्रॉब्लम यहीं पे है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, ये डिस्ट्रीब्यूटर है और ये ट्रांसपोर्टिंग लॉक है। उसको किसी हमारे ड्राइवर भाई ने अंदर की ओर टाइट कर दिया था। तो दोस्तों, ये हमेशा खुला रहना चाहिए। अगर खुला नहीं होगा तो ये प्रॉब्लम होगा।